अभी हम देखेंगे मोड क्या दिए हुए हैं। जब हम मोड को प्रेस करते हैं तो हमें 3 मोड मिलता है। पहला मोड जो है ये है एक्सप्रेस फ्रीज़र। जब आप एक्सप्रेस फ्रीज़र सिलेक्ट करेंगे तो फ्रीज़र का टेम्परेचर हो जाएगा -25। अभी देखिए यहाँ पे -18 रखा था, ये चला गया -25 और ये -25 26 आवर्स के लिए रहेगा। उसके बाद आपने जो -18 रखा था उसके ऊपर चला जाएगा। तो एक्सप्रेस फ्रीज़र जब हम सिलेक्ट करते हैं तो फ्रीज़र का टेम्परेचर जो है ये -25 डिग्री टेम्परेचर 26 घंटे के लिए रहेगा।